हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो में मैं कुछ ऐसे फ्रेजेस लेके आई हूँ जो हमारी बॉलीवुड मूवीज में दे आर वेरी कॉमन एंड आई थॉट व्हाई नॉट ओनली वर्ड्स, व्हाई नॉट लर्न ओनली वर्ड्स, इंग्लिश वर्ड्स ऑल्सो, वी शुड लर्न सम फ्रेजेस ऑल्सो दैट आर कॉमन इन अ बॉलीवुड मूवीज। ठीक है, पहला है अस्तित्व पर सवाल उठाना। ये इतना घिसा पिटा फ्रेज है, इतना ज़्यादा यूज़ होता है। फ्रेज असल ज़िंदगी में भी लोगों के साथ यूज़ होता है ना। यूज़ होता है कहने का मतलब है बहुत बार होता है कि आपके अस्तित्व पर सवाल उठाए जाते हैं। तो इसको अगर आपको इंग्लिश में बोलना है तो आप कैसे बोलेंगे? यू आर गोइंग टू से रेजिंग क्वेश्चंस ऑन एक्सिस्टेंस। ठीक है, पीपल ऑल ऑफन टेंड टू रेज क्वेश्चंस ऑन एक्सिस्टेंस। आपके अस्तित्व पर जब सवाल उठाए जाए, ठीक है, देन व्हाट इज हैपनिंग? क्वेश्चंस आर बीइंग रेज्ड ऑन योर एक्सिस्टेंस। ठीक है, मूल्यों का चुनौती देना, है ना, मूल्यों को चुनौती देना कि कोई वैल्यूज है किसी की, है ना, वो सोसाइटी जनरेशन बाय जनरेशन वही वैल्यूज चलती आ रही हैं, चाहे सही हैं चाहे गलत हैं, तो इसको चैलेंज करना, है ना, कि नहीं हम ऐसा नहीं करेंगे। मूल्य को चुनौती देना को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे चैलेंजिंग द वैल्यूज या चैलेंजिंग समवन्स वैल्यूज। ठीक है, जैसे एक छोटा सा एग्जांपल देती हूँ। अगेन आई डोंट मीन टू ऑफेंड एनीवन। अगर जैसे कुछ सालों से चलता आ रहा है कि शादी के बाद लड़कियों को घर छोड़ना पड़ता है ना, तो और कोई है कह रही मुझे अपना घर नहीं छोड़ना है, या दहेज ले लीजिए, डाउरी सालों से चलती आ रही है। सो व्हाट इज दैट? कोई लड़की कह रही है कि नहीं मैं शादी करूंगी बट मैं डाउरी नहीं दूंगी नो मैटर व्हाट। सो व्हाट इज शी डूइंग? शी इज चैलेंजिंग द वैल्यूज जो चलती आ रही हैं। ठीक है, तो ये क्या है? आप इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? द गर्ल चैलेंज द वैल्यूज बाय सेइंग दैट शी विल नॉट मैरी अ गाय हु सीक्स डाउरी फ्रॉम हर। ठीक है, पाप तले जमीन खिसक जाना। अगेन दिस इज वेरी कॉमन एंड यू आर फेमिलियर विद दिस फ्रेज कि पांव तले जमीन खिसक गई। ये खबर सुन के पांव तले जमीन खिसक जाना, ठीक है, मतलब है शॉक लगना, आपको अचंभा होना, तब आप बोलते हैं पांव तले जमीन खिसक जाना। इंग्लिश में आप बोलेंगे दैट आई फेल्ट द ग्राउंड स्लिप beneath the feet। मेरे पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई। तो इंग्लिश में अनुवाद या ट्रांसलेशन ये है ना, फीलिंग दैट द ग्राउंड हैज स्लिप्ड beneath the feet, खिसक गया है। ऑलराइट, राहों पर अपने निशान खोजना, है ना। स्टार्टिंग में बोला था वीडियो के कि बॉलीवुड मूवी से दीज फ्रेजेस आर इंस्पायर्ड। तो सर्चिंग फॉर योर ओन फुटप्रिंट्स ऑन द पाथ। What am I doing? I am searching my own footprints on my path. ठीक है, सपनों के शहर में अपनी गली खो देना, है ना, losing your own lane in this dream city या in the city of dreams। होता है ना अक्सर, सपनों के शहर में अपनी गली ही खो देते हैं, है ना। किसी और की कहानी का हिस्सा नहीं हूं मैं, अपनी कहानी खुद लिखने आई हूं। दिस इज वेरी कॉमन एंड दिस फ्रेज we all are familiar with this phrase, कहीं ना कहीं सुना होगा। तो इंग्लिश में कैसे बोलेंगे आप इसको? I'm not here to be part of someone else's story, I'm here to write my own, या I'm here to write my own, I'm here to write mine। ठीक है, I'm here to write mine, my own की जगह आप mine भी बोल सकते हैं। ठीक है, I'm not here to be a part of someone else's story, मैं किसी और की कहानी का हिस्सा बनने नहीं आई हूँ, मैं अपनी कहानी खुद लिखने आई हूँ। ठीक है, सी अभी तक हिंदी में हम लोग सुनते आ रहे थे, बोलते आ रहे थे, पर आज के बाद वीडियो देखने के बाद हम इंग्लिश में बोलेंगे। ठीक है, देन इज मैं हवाओं में नहीं मिट्टी में अपना नाम लिखने आया हूँ या लिखने आई हूँ। ठीक है, मिट्टी में लिखने लिटिल मीनिंग ये है कि अपनी छाप छोड़ना, अपने काम के द्वारा, अपने गुडविल के द्वारा ऐसा कुछ कर दिखाना कि लोग आपको सराहें। They admire you, they adore you. Okay? So I'm here to carve my name in soil, not just float in winds. ठीक है? I hope you are finding the sentences interesting and कहीं ना कहीं आपसे मुझसे जुड़े हुए हैं sentences। ठीक है? Last one is जब दुनिया आपको चुप रहने को कहे वही वक्त होता है अपनी आवाज बुलंद करने का। ठीक है, इंग्लिश में आप बोलेंगे when the world tells you to be silent, that's the moment to raise your voice, and that's the exact moment to raise your voice. Okay, I hope the video was interesting, the phrases were interesting. अगर आप
8 में से 2 भी फ्रेज आपने सीख लिए, तब भी मैं समझूंगी कि मेरा वीडियो बनाना सफल हो गया। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड बीइंग विद मी।